हेलो हाय नमस्कार मो दुर्गा प्रसाद आपको टीपी ब्लॉग को स्वागत जनावि आज आपण को इस रंगर पर्व होली पर्व आपण को अनेक हार्दिक शुभकामना जनावि आशा करुँच भगवान को प्रार्थना कर सबुदिन एमती रंगीन हो था सब हसु था समस्त सब भल था। तो आज ये गोटे भल दिन में आप बहुत बढ़िया जिनस देखा जाऊँगी गोटे पक्षी और गोटे मनीष भितर केते निबिड़ संपर्क सेटा आप देखा चाहूँगी। प्रकृत में आम घर गोटे शुआटे अच्छी जोटा कि मैंने आम गछटा गोटे गोटे गछ था से मरी जाता। तो से हणा समय से देखला तो छुआ चार्टा थे शुआ चार्टा छुआ थे तीन टा शुआ मरीगले ये छुआटी पूरा माने कि तार अंडारू जस्ट बाहर था। तो आनी बाध्य रखी घर आनी रखी तो सरकार नियम अनुसार रखा कथा नुह कि तो मरी जाता आम रखी बहुत चेष्टा कर उड़े देवाई आम उड़ाऊँ कि सी उड़ी जाऊनी जाऊनी कौन सी जाऊँगी पुणी पलि आस घर को पलि आस देखो भिडियो आप देखा देखु सी आमरी गचरे ही बसिकी रोचे देखो मुझे देखा मोर बैकग्राउंड से अच्छी बर्तमान ने आमर आसी घर आसी खाद्य खाऊँ बाहर जा बुलाबुली कर पुणी पलि आस गोटे दुईटा हेल्ले पलि आस खाया समय कारण जेहेतु से बाहर जानी तो पलि आस बाहर खाद्य खाई पाऊनी ये पलि आस तो स्नेह से बांधि जाइए कारण से जेहेतु उड़ा पक्षी बाहर चेष्टा कर छाड़िया बेकी यही बस खरा धैर्य है पाटी साढ़े समस्या कलानी तार खुशी मन तार बंद तार तो बो कड़क जाना से आसो तो मन आसो ना सी तो जाऊ हाँ आउ खरा बुलिया तार इच्छा है सी आज पुणी मो कांदे थोड़े बसला बा मो कांदे आसी बसला पुणी पलैला आसला आसला तो बसला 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 चल देखी पारुछि ना मु कोन करबी देख लो ना आइला बाजू मत छोड़ रड नहीं से रखो एति गोल ना तो आगो खरा होले तो बाबू ना गला गला आगो ना से जाऊ ने आ ने कोई दे एति गोल खा खा धई से हेलानी तो खाऊनु चढ़ी गोबेला का मुंड खराब हो गेलो फ्रेंडशिप करबी ना दिया चढ़े ना मुना देखि खाउची सेमती उड़ी पलैब से से करूनी ये कजलपाती गोटे आसला कजलपाती कुमाटुआ ताकू गोड़ौची ये
ମତେ ଶୁଣ ବୋଉର ସିଏ ପ୍ରିୟ ବିକି କଣ ହେଲା ତାର ବି ଛାଡୁନି ବା ଛୋଟବେଳେ ଯୋଉ ତାକୁ ବୋଉ ତାକୁ ଖାଇବା ଦଉଥିଲା ଖାଇବୁ ତାର ଆଉ ଛାଡୁନି ଆଉ ତାର ଖାଇବୁ ଖାଇବୁ ଯା ଅନ୍ୟ ଜଣଙ୍କ ସହିତ ସାଙ୍ଗ ବୁଝିଲୁ ତା କଥା ମୁଁ ଜାଣିନି ଯାଉନୁ ସାଙ୍ଗ ଅଲଗା ଜଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଆଲୋ ବସିଲା ଛାଡେ ମୁଁ କଥାଟା ତା ମନ ପାଇଲା କାନ ଖାନା କାନ କାଟିବ ଖାଇଟାକୁ ନେଇକି ଘରେ ଉଡିବନି ସେ ରଖିଦେଲେ 15ଟା ବେଳେ ସେ ଖାଇବ ନହେଲେ ସେ ସାଇଲେଣ୍ଟ ଉଡିଗଲେ ମୋର ଉପାସ ପଡିବ କଣ ହେଲା କୋଉଠି କଣ ହେଲା ବସିଛି ଆମର ମିଟୁ ଆଉ